Just imagine the plight of those families. You consume cough syrup so often, and many of us do it, even as children or as adults. You'd never think that it actually lead to your death. Ravish Pal Singh is joining us from Chhindwara. He filed that report speaking to so many of those families. Ravish, heartbreaking really what these families are going through. But there's still a big question mark on, these suspected contaminated cough syrups, on whether it was an overdose, what was the doctor's role, the pharmacist's role here? As far now, there is no sign of overdose being reported in Madhya Pradesh, although the government has now suspended many senior drug officials into this matter. But we have those family members whose little ones are no more with them now. और आप बताइए कि 2 साल की बच्ची थी आपकी, और उसके बाद जो कुछ भी हुआ, तो दोषी किसे मानते हैं आप? क्या वो डॉक्टर दोषी है या वो दवा कंपनी दोषी है जिसने सिरप में मिलावट की थी? सर, दोषी दोनों हैं। डॉक्टर भी दोषी है, कंपनी। कई लोग कह रहे हैं कि डॉक्टर तो बड़े अच्छे हैं, वहां पे बहुत सारे लोग उनके ट्रीटमेंट के लिए आते हैं और इतने साल से प्रैक्टिस कर रहे हैं, तब कुछ नहीं हुआ, आज ये हो गया। सर, वो बात सही है कि काफ़ी सालों से वो प्रैक्टिस कर रहे हैं, लेकिन मेरा ये कहना है कि जब आपको अगस्त में पता चल गया था ये साइरेप की वजह से 1 मौत और 2 मौत हो चुकी है, उसके बाद भी आपने 4-5 बच्चों को वही प्रिस्क्राइब किया और आगे भी कंटिन्यू, मेरे को यहाँ तक नॉलेज है, जहाँ तक मुझे पता चला कि उन्होंने ये साइरेप कम से कम 12-13 बच्चों को लिखा है और जिसमें से 7-8 बच्चों की मौत भी हो चुकी है। तो एक के बाद एक कंटिन्यू देना वही सायरप। और सबसे ये भी पूछा, हमारे यहाँ बच्चे से ये पूछा गया था कि इसने टॉयलेट करी कि नहीं करी, सायरप पिलाने के बाद पता देखना कि टॉयलेट हो रहा है कि नहीं उससे। जब दूसरे दिन नहीं हुआ, उल्टी करने लगी, तो हम ले गए थे बच्चे को, तो डॉक्टर ने उसका चेकअप किया, कहा इसका किडनी फेल हो गया, आप नागपुर ले जा लीजिए। हमें ऐसा अंदाजा भी नहीं था कि हम नागपुर लेके तो जा रहे, लेकिन वापस उसकी सिर्फ बॉडी लेके आएंगे। पोस्टमार्टम के लिए भी प्रशासन के लोग कल आपके पास आए, पोस्टमार्टम के लिए आपने फिर बॉडी निकाली थी? जी हाँ, छिंदवाड़ा बताया अब तक? जी, अभी तो कुछ जानकारी नहीं दी है। डीएम साहब कल आए थे, उनके अनुग्रह पे परिवार वालों की सहमति के उपरांत ही सबका परीक्षण करवाने के लिए हमने सहमति दी है। छिंदवाड़ा के 4 डॉक्टरों ने उनका सब परीक्षण कर रहे हैं। अभी उसकी रिपोर्ट हम लोग के तक मालूम नहीं हुई। नागपुर जब लेके गए थे उसे ट्रीटमेंट के लिए, फिर आप लोगों ने सोचा था कि वहां से अब वापस नहीं? ऐसा तो कभी किसी ने नहीं सोचा था। हम तो ये खुशी लेके गए थे कि हमारी बच्ची और अच्छी स्थिति में घर परिवार में वापस लौट आए। हम चाह रहे सर बच्ची की सर हमारी from a cough, unfortunately, they've passed away. So imagine what those families are really going through. Ravish, thanks for that report.